अस्सलाम वालेकुम। वन सॉल्यूशन आप लोगों के लिए इम्पोर्टेड क्वालिटी में ओरिजिनल मॉर्फी रिचार्ड का राइस कुकर लेकर आया है और ये आपको मैंने ऑन कर भी दिखा दिया है। ये आप इसकी कंडीशन देख सकते हैं और इसके अंदर आप जो है स्टीम वाले खाने पाए वगैरह बनाने हो, ठीक है, चावल बनाने हो, पाए के लिए एक ज़बरदस्त चीज़ है ये। इसको आप चलाकर छोड़ दें, स्लो कुकर के तौर पर भी इस्तेमाल होता है ये। तो ये आप देख सकते हैं स्टेनलेस स्टील पर जो बना हुआ है और मॉर्फी रिचार्ड है तो ब्रांड तो बहुत ही ज़बरदस्त है और काफ़ी रीज़नेबल प्राइस में ये आपको मिल जाएगा। इसको लेने के लिए वन सॉल्यूशन ग्रुप पर रब्ता करें।